अरे ये दरवाजे के नीचे क्या है? मैं देख क्या है? अरे क्या है? पीछे हटो, मैं देखती हूँ क्या है। हटो पीछे। नहीं, मैं खुद देखती हूँ क्या है नीचे। हटो पीछे तुम। अरे ये तो पागल हो गया लगता है। दरवाजे के नीचे कुछ नहीं है और ये पागलों की तरह उछल कूद कर रही है। से हुआ क्या है यार? पापा को बुलाओ। पापा किधर हैं? पापा, पापा किधर हैं आप? पापा, पापा। अरे क्या हुआ? मैं आ गया हूँ, बताओ क्या हुआ है?